अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सभी व्यूअर्स खैरियत से होंगे। तो कुछ भाई पूछ रहे थे कि वर्ड को कैसे स्किप करना है। तो ऑलरेडी मैंने जो वीडियो बना दिए हैं कि आप न्यू पैराग्राफ कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। ये जितने भी कस्टम लिखा हुआ है ना, ये मैंने खुद पैराग्राफ ऐड किए हैं। तो आज की शॉर्ट सी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप स्किपिंग मेथड कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे आप कोई भी वर्ड है उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो ये व्हाट इज़ अ कॉस्ट, इसको जब हम देखते हैं और इसकी जो टाइमिंग है हम 2 मिनट कर लेते हैं। तो ये मैंने स्टार्ट किया है। अब देखें, लेट्स सपोज मैं इफ़ लिखा है, आगे मैंने लिख दिया है मोस्ट, ये लाइक ये लिखा है। अब मैं ये स्किप करना चाहता हूँ तो मैं कैसे करूँगा। आपने सिंपली ये जो लिखा हुआ है इसे आपने नहीं लिखना बल्कि नेक्स्ट वर्ड लिखना है। देखें जैसे BABL प्रोबेबली लिखा तो ये क्या हुआ, स्किप हो गया, ये इधर लिखा ही नहीं गया। आगे मैं लिखता हूँ, ये लिख दिया और ये मिस्टेक होगी। अब मैं दैट नहीं लिखना चाहता, मैंने सिंपल लिख दिया मीन्स, तो ये देखें स्किप हो गया। लेकिन आपने ट्राई करना है कि आप स्किप ना करें, क्योंकि जब आप स्किप करेंगे तो आपकी एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगी। ठीक है, तो ये जो है वो, हालांकि मैं साथ बात कर रहा हूँ साथ लिख रहा हूँ, तो आपको अभी उम्मीद है कि मेरी जो स्पीड है अब भी 35 तो अबव ही होगी। आई थिंक आपको जो है वो समझ आ गई होगी कि किस तरह जो है वो वर्ड को स्किप किया जाता है। अगर आपने मज़ीद टिप्स के देखनी है, मतलब कि किस तरह जो है वो टाइपिंग टेस्ट को क्लियर किया जा सकता है, तो आप जो है वो चैनल को विजिट कर सकते हैं, जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया होगा है कि किस तरह जो है वो आप प्रेशर को हैंडल कर सकते हैं उधर, और किस तरह जो है वो आप कामयाबी ले सकते हैं। ये जो है वो थोड़ा सा टाइम रह गया है। आपने मिस्टेक करने से बचना है। ये देखिए एंड हो गया है। अब भी जो है वो इतना करने के बावजूद भी दरमियान में मैं रुका भी रहा हूँ, तो अब भी मेरी स्पीड जो है 38 वर्ड पर मिनट आ रही है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप फुल कंसिस्टेंट हो तो ये कोई 40 स्पीड लाना इतनी बड़ी बात नहीं है। तो और मालूमात के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जितने भी आपके दोस्त हैं जिनका टाइपिंग टेस्ट है और उनको स्किपिंग मेथड का नहीं पता, तो उन्हें जो है वो ये वीडियो शेयर कर दें और वीडियो को लाजमी लाइक किया करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह।